बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हिकमत के राज ऑफिशियल हर्बल चैनल में खुशामदीद। अल्लाह ताला से आपकी बेहतरीन सेहत के लिए दुआ गो हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर किसी को मुसलसल हिचकी लगी हो तो फिर क्या किया जाए बताएंगे इस वीडियो में। नए आने वाले खवातीन हज़रात चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले। नाज़रीन, ऐसी सूरत में अगर आपको हिचकियाँ लगती हैं तो क्या किया जाता है कि कोई चाहने वाला याद कर रहा है। खैर, ये तो एक ऐसी ही बात बनी हुई है। ऐसी सूरत में इलायची का पानी पीने से हिचकियां फौरन बंद हो जाएंगी। नाज़रीन, वीडियो को लाइक और शेयर करें। अपना और अपनी फैमिली की सेहत का भरपूर ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।